ये क्या बिल्लू पापा से कुत्ते की जिद करता है, लेकिन पापा के पास पैसे नहीं होते। तभी वहाँ पर एक काला बिल्ला शेर के साथ आ जाता है और बिल्लू पर हंसता है। बिल्लू बहुत रोने लगता है। तभी पापा भागते हुए दुकान जाते हैं और शेर खरीदने के लिए पैसे देते हैं, लेकिन पैसे बहुत कम होते हैं और दुकानदार सिर्फ एक कुत्ता देता है। तभी पापा कुत्ते को तंदुरुस्त बनाने की ठान लेते हैं और कुत्ते को जिम ले जाकर बहुत एक्सरसाइज करवाते हैं और उसको प्रोटीन भी खिलाते हैं। तभी कालू बिल्ला और उसका जा बच्चे, मैं तुझे श्राप देती हूँ, आज शाम 4 बजे तक तेरा फोन खराब हो जाएगा। अगर तू अपने फोन को बचाना चाहता है तो तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दे। मैं तेरे फोन को बचा। शेर बिल्लू के कुत्ते को देखकर